यार इंशाल्लाह मैं कोशिश करूँगा कि नेक्स्ट वीडियो में ना आप लोगों को मैं फार्मी मुर्गे की, न्यू मुर्गी की, रैबिट्स की या कबूतरों में से किसी की ना अपडेट दूँ, क्योंकि काफ़ी देर से लव बर्ड्स, बचीज पैरट और बटेरों की वीडियोस चल रही हैं, इन्हीं की अपडेट आ रही हैं। यार गर्मियों में ना इन बटेरों के लिए एनिमल हाउस में कोई ऐसा सिस्टम करेंगे जिसमें ये मिट्टी में ऊपर सही घूम फिर सकें, खुले आज़ाद घूमें और साथ ब्रीड भी करें, अपने अंडों को इंक्यूबेट भी करें। ऐसे मैंने सुना था कि ये बटेरियाँ ना अपने अंडों को इंक्यूबेट नहीं करती, अपने अंडों पर नहीं बैठती, इनके अंडों को इंक्यूबेटर में रखना पड़ता है। बाकी आपको क्या लगता है, आप लोगों ने कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना है।